Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is the 19th lecture for the course of Principles of Communication Systems. So previously, what you studied in this course, let's summarize it. First of all, I gave you an introduction to the communication system structure. We briefly discussed how a communication system consists of some key parts like the transmitter, you have the receiver, and then your channel in between them. Then we studied different types of noise, and we also discussed how this noise affects signals that we transmit at different stages of transmission. At the receiver, during the transmission, that is when it passes through a channel, and obviously at the transmitter as well. Afterwards, we saw what's the need of modulation, and we discussed amplitude modulation along with its variants in detail. We saw how the modulation and demodulation processes work in time domain as well as frequency domain. We also saw how demodulation, or how you implement modulators and demodulators for different variants of AM. Then we concluded and this amplitude modulation and started angle modulation, which consists of frequency modulation and phase modulation. Again, we analyzed this technique mathematically, these techniques mathematically, and we saw we did the spectral analysis as well. And we saw how you implement the modulators and demodulators for both these techniques. And we saw that how even that, let's take FM, how FM occupies more bandwidth, several times more than the AM, but why do we need this FM, or why do we prefer frequency modulation as compared to amplitude modulation in certain scenarios. Now, we discussed that the biggest advantage of this FM as compared to the AM technique is its ability to how it is prone to noise. So in this lecture, we are going to see the effects of noise on different communication systems, on different modulation techniques. Actually, first of all, we are going to see the effects of noise on AM systems, and we are going to conclude this lecture by actually analyzing the effects of noise on double sideband and single sideband amplitude modulation techniques. The rest of these topics will be covered in the coming lectures. So let's start. So whenever we analyze the effects of noise on any communication system, we actually compare it to a baseband communication system, the signal noise ratio of the baseband communication, let's say, or the performance of the performance index for comparing it is the signal to noise ratio. So बेसबैंड क्या चीज होती है? बेसबैंड आपके पास ये चीज है जी कि लट से आपका जो वॉइस सिग्नल है, ऐसे सिग्नल जिसमें जो लोअर फ्रीक्वेंसी कंटेंट है वो ज्यादा हो, ठीक है? फॉर एग्जांपल 0 टू अ फ्यू किलोहर्ट्ज़ और मेगाहर्ट्ज़ व्हाटएवर, ठीक है? फॉर एग्जांपल आपकी स्पीच सिग्नल है, इट्स अ बेसबैंड सिग्नल इन द रॉ फॉर्म, एंड बट इफ यू मॉड्यूलेट इट और यू ट्रांसमिट इट यूजिंग एन आरएफ सिग्नल और व्हाटएवर, देन उसके बाद ये बेस बैंड नहीं रहेगी, मॉड्यूलेटेड हो जाएगी. सो बेस बैंड सिग्नल्स की है, आपको समझ आ गई. तो हम कंपेयर करते हैं जी अपने जो भी मॉड्यूलेशन सिस्टम है उसका जो परफॉर्मेंस वो बेस बैंड कम्युनिकेशन सिस्टम से. सो पहले भी हमने बात की थी कि हम जो यहाँ पे कंसिडर कर रहे होंगे अगेन नॉइज इज गोइंग टू बी वाइट नॉइज, ठीक है? सो यहाँ पे कोई डीमॉड्यूलेशन प्रोसेस नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी बेस बैंड में है, ठीक है जी? सो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो आपके पास नॉइज की पावर है दैट इज इक्वल टू
the integral of the power spectral density of the noise divided power spectral density of the noise. This figure is power spectral density of the noise. ठीक है जी. और वी नो व्हाई वी कॉल इट व्हाइट. क्यों कहते हैं जी व्हाइट नॉइज इसे? बिकॉज इसका जो स्प्रेड है इट इज इक्वल ऑन, अगर इसकी पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी देखें तो यू विल सी इट इज गोइंग टू लुक समथिंग लाइक दिस स्ट्रेट लाइन. ठीक है, यानी फ्रीक्वेंसी डोमेन में अगर देखें तो फ्रीक्वेंसी डोमेन में इट इज गोइंग टू बी एन इम्पल्स, इसका जो कोरिलेशन होगा. ठीक है, सो दिस मीन्स के इसकी जो आउटपुट का कोई ये कोरिलेट सिर्फ अपने आप से उस टाइम इंस्टेंट पे कर रही होगी. ठीक है, आगे पीछे इसका कोई कोरिलेशन नहीं होगा. सो जो आपके पास इसका पावर आएगी नॉइज की, इट इज गोइंग टू बी एन नॉट इन टू डब्ल्यू, वेयर डब्ल्यू इज द बैंडविड्थ. ठीक है, और अब अगर हम रिसीव्ड पावर डिनोट करें टी आर से, ठीक है, थ्रू आउट हम ये यूज करेंगे कन्वेंशन पी आर की. सो पी आर से हम डिनोट करेंगे रिसीव्ड पावर, तो बेस बैंड सिग्नल के केस में वो आपके पास आती है, इट इज इक्वल टू द सिग्नल टू नॉइज रेशियो इज इक्वल टू सिग्नल नॉइज रेशियो, दिस बी डिनोट्स के दिस बेस बैंड, इट इज इक्वल टू पी आर डिवाइडेड बाय द नॉइज पावर. ठीक है, दिस इज व्हाट सिग्नल टू नॉइज रेशियो इज. नाउ बिफोर गोइंग फर्दर, यहां तक बात ही बेसमेंट सिग्नल और उसकी पावर वगैरह की. बिफोर गोइंग फर्दर लेट्स रिव्यू, बिकॉज हम एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन टेक्निक्स देखेंगे, लेट्स गिव इट अ रिव्यू, अ शॉर्ट वन. ठीक है, हमने देखा कि कैसे, सो पहले बात कर लेते हैं डबल साइडमेंट सप्रेस्ड कैरियर की. तो मैं इसे इस कलर से नोट करता हूँ. ठीक है, ये कलर डबल साइडमेंट सप्रेस्ड कैरियर के लिए. सो डबल साइडमेंट सप्रेस्ड कैरियर में हम ये इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करते हैं, और ये जो दरम्यान में कैरियर है ये हम ट्रांसमिट नहीं करते, इसलिए इसे सप्रेस्ड कैरियर कहते हैं. ठीक है, हमने एक एग्जांपल की थी जिसमें हमने देखा था जी, अगर लट से आपके पास 1320 टोटल वाट्स टोटल पावर है, कन्वेंशनल के केस में हमने देखा था 1000 वाट खाली इसकी जा रही थी इन द कैरियर. सो हमने कहा किसी तरह कैरियर एलिमिनेट करें ताकि ये पावर वाले इश्यूज रिजॉल्व हो. तो हमने डबल साइडबैंड सप्रेस्ड कैरियर, जिसमें हम कैरियर को सप्रेस कर लेते हैं, वो टेक्निक यूज की है हमने. उससे हमने अच्छी खासी पावर सेव की. ठीक है, लेकिन अभी भी डबल साइड बैंड जो आपके पास है इसमें कुछ इश्यूज हैं जो आगे हम डिस्कस करते हैं. ठीक है जी, सो डबल साइड बैंड का एक इशू ये है कि ये वेस्टफुल है इन इन द सेंस ऑफ बैंडविड्थ. ठीक है, हमने देखा कि कैसे कन्वेंशनल एएम और आपके पास जो डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर है ये मैसेज सिग्नल के टू टाइम्स बैंडविड्थ यूज कर रहे हैं. अगर मैसेज सिग्नल की बैंडविड्थ डब्ल्यू है, डब्ल्यू हर्ट्ज है, तो ये दोनों टेक्निक्स 2W यूज कर रही होंगी बैंडविड्थ. ठीक है, यानी सेम इंफॉर्मेशन आप दो दफा दो गुना ज्यादा बैंडविड्थ पे भेज रहे हैं. अच्छा, तो वही चीज आप डब्ल्यू हर्ट्ज पे भी भेज सकते हैं. सो देन वी केम विद एन अल्टरनेट टू दीज टू टेक्निक्स, इट्स नोन सिंगल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर. अब हमने यहाँ से डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर यूज करके हमने यहाँ से कैरियर तो गायब कर दिया, लेकिन स्टिल अभी हम बैंडविड्थ की बात कर रहे हैं, हम टू टाइम्स ज्यादा बैंडविड्थ यूज कर रहे थे. सो कन्वेंशनल जो आपके पास सॉरी सिंगल साइड बैंड एएम है उसमें हमने क्या किया, लेट्स रिप्रेजेंटेड बाय दिस कलर. सिंगल साइड बैंड में हमने क्या किया, कोई एक अपर या लोअर साइड बैंड रख लिया और दूसरा ट्रांसमिट कर लिया. लेट्स अपर साइड बैंड रखना है तो खाली ये ट्रांसमिट करेंगे. अगेन इससे भी हमने कुछ ना कुछ पावर सेव की. ये वाली चीज अब हम क्यों ट्रांसमिट नहीं कर रहे, तो ये वाट्स इतनी वाटेज आपकी कम हो गई. बट मेन एडवांटेज इसका बैंडविड्थ में है कि बैंडविड्थ अब आप सेव कर रहे हैं. ठीक है जी, सो यू सेव्ड योर बैंडविड्थ. अब सो दिस वाज व्हाट सिंगल साइड बैंड लुक लाइक. ठीक है जी, सो नाउ कैरियर भी आपके पास नहीं है, लेफ्ट साइड जो वाला जो बैंड है वो भी नहीं है, कैरियर भी नहीं है, यू आर सेंडिंग योर ट्रांसमिशन सिंगल साइड बैंड. ठीक है, सो इट कैन बी अपर साइड बैंड और यू कैन यू मे ऑल्सो सेंड द लोअर साइड बैंड एज वेल. ठीक है, इन दैट केस आप अपर साइड बैंड आपका यहाँ से गायब हो जाएगा. ठीक है, दिस इज सिंगल साइड बैंड. सो एम्पलीट्यूड अगर ए एम की बात करें तो लट से ये जो आपके पास अभी रिप्रेजेंट हो रहा है ये कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन है. इसमें जो आपके पास कैरियर है, लट मी डिनोटेड बाय दिस रेड थिंग. ठीक है, मैं रेड में अलर्ट कर देता हूँ, ये कैरियर है और दिस इज अ कैरियर.
ठीक है जी, और ग्रीन से मैं अपर साइड बैंड डिनोट कर लेता हूँ, दिस इज योर अपर साइड बैंड, ठीक है, दिस इज योर अपर साइड बैंड, और लेट्स डिनोट द लोअर साइड बैंड बाय दिस ब्लू वन, ठीक है। सो अब कन्वेंशनल एएम में आप ये सारी की सारी चीज ट्रांसमिट कर रहे होंगे, जिसमें हमने नुकसान देखा कि मोस्ट ऑफ द पावर गोज इन योर ट्रांसमिटिंग द कैरियर, एंड डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर की बात करें तो ये रेडिकल गायब हो जाएगा, यानी कैरियर गायब हो जाएगा आपका, ठीक है, इफेक्टिवली यू रिड्यूस द पावर ट्रांसमिटेड। देन तीसरी चीज आ गई आपके पास ही सिंगल साइड बैंड, तो सब सिंगल साइड बैंड में यू रिमूव द रेड कलर एज वेल एज आपकी मर्जी आप ग्रीन या ब्लू कोई एक इनमें से रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। सो दिस इज अ स्पेक्ट्रम व्हेन यू हैव जब आप अपनी कैरियर को मॉड्यूलेट कर रहे होते हैं यूजिंग अ सिंगल टोन, यूजिंग अ सिंगल साइनोसाइडल मैसेज सिग्नल, यानी एक आपका साइनोसाइडल है। तो ये थी थोड़ी सी रिवीजन, अब वापस आते हैं दोबारा उसी चीज पे जो हम बात कर रहे थे। सो एक एग्जांपल है जी, वो कहता है कि फाइंड द सिग्नल टू नॉइज रेशियो इन बेस बैंड सिस्टम विद अ बैंडविड्थ ऑफ 5 किलोहर्ट्ज। सो फर्स्ट थिंग दैट वी नो इज द बैंडविड्थ इज 5 किलोहर्ट्ज, वेल एन नॉट इज इक्वल टू 10 टू पावर माइनस 14, ठीक है जी, एंड द ट्रांसमिटेड पावर इज 1 किलोवाट एंड चैनल अटेन्यूएशन इज दिस वन, यानी जब चैनल से आपका सिग्नल पास होगा तो दिस मच अटेन्यूएशन आएगी आपकी, ठीक है। ये टर्म आपकी एन नॉट है, सो स्पेक्ट्रल डेंसिटी एन नॉट बाई 2 आ जाएगी, और ये आपकी बैंडविड्थ आगी बेस बैंड सिग्नल की। तो पहले रिसीव पावर देख लेते हैं, रिसीव पावर क्या होगी, टोटल जो ट्रांसमिटेड पावर है वो 1 किलोवाट है, ठीक है। सो दिस थिंग इज 1 किलोवाट, यू मल्टीप्लाइड द ट्रांसमिटेड पावर विद अटेन्यूएशन ऑफ द चैनल व्हिच इज दिस थिंग 10 टू पावर माइनस 12, यू गेट द रिसीव पावर, ठीक है, ये रिसीवर पे आपके पास आ गई 10 टू पावर माइनस 9 वाट्स, आपने 1 किलो वाट ट्रांसमिट की और 10 टू पावर माइनस 9 वाट्स आपने रिसीव की, ठीक है। सो सिग्नल टू नॉइज रेशियो आपके पास बेस बैंड का वो कह रहा कंप्यूट करें, तो दैट इज नाउ आपके पास रिसीव पावर पी आर भी है, ठीक है, एन नॉट डब्ल्यू आपको पता है, डब्ल्यू आपके पास 5 किलो हर्ट्ज है, एन नॉट आपको पता है इट इज इक्वल 10 टू पावर माइनस 14 वाट पर हर्ट्ज। सो सिंपल मल्टीप्लीकेशन है तो यू गेट द सिग्नल नॉइज रेशियो इक्वल टू 20, और जनरली जब हमने पहले भी कवर किया था ये सारी चीजें नॉइज फिगर सिग्नल नॉइज रेशियो एक्सेट्रा, सिग्नल टू नॉइज रेशियो को मैंने बताया था कि जनरली ये आप लॉगरिथमिक स्केल में डिनोट करता है, इसे रिप्रेजेंट करता है। सो अगर लॉग 10 आप इसका लें तो यू गेट इट इक्वल टू 13 डीबी, सिंस पावर है तो 10 लॉग आ जाएगा, ठीक है, 10 लॉग 10 ऑफ द पावर इट इज इक्वल टू 13 डीबी, ठीक है, ये आपकी सिग्नल टू नॉइज रेशियो आपकी। अच्छा, अब सबसे पहले इसमें हम देखते हैं इफेक्ट ऑफ दिस नॉइज ऑन डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर, और अगेन परफॉर्मेंस जज करने के लिए हम इन सारी चीजों को कंपेयर किससे करेंगे, बेस बैंड जो भी सिस्टम का हमने स्टार्ट में ये निकाला था ना सिग्नल टू नॉइज रेशियो, ये जो चीज है ये इक्वेशन है, ठीक है, पी आर बाय एन डब्ल्यू, ये बेस बैंड का सिग्नल नॉइज रेशियो है, ठीक है, इससे अगर अच्छा हो तो बहुत अच्छी बात है जी, परफॉर्मेंस व्यू से कि इंप्रूव हुई है, अगर नीचे होगा इससे कम होगा तो व्यू से कि बेस बैंड की परफॉर्मेंस अच्छी है। सो लेट्स कंपेयर, लेट्स सी इफेक्ट ऑफ नॉइज ऑन डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर। अच्छा, डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर में जो आपके पास मॉड्यूलेटेड सिग्नल होता है इट इज इक्वल टू दिस, ठीक है, यू सिंपली मल्टीप्लाई योर मैसेज सिग्नल विद अ कैरियर सिग्नल साइनोसाइड, ठीक है, तो रिसीव सिग्नल जो आपके पास आउटपुट आएगा वो एक्चुअली क्या चीज होगी, ये सिग्नल होगा, और अब क्योंकि हम नॉइज भी कंसिडर कर रहे हैं तो फिल्टर्ड नॉइज भी साथ आपके पास आएगी, ठीक है। सो लेट्स रिवाइज सम बेसिक्स, रादर या दिस इज अ रिवीजन, ठीक है, डीमॉड्यूलेशन थोड़ी सी मैं आपको बता दूं कि कैसे हम इसकी करते हैं डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर, ठीक है, दिस इज रिवीजन, वी हैव ऑलरेडी डन दिस थिंग, ठीक है, आप देख रहे हैं ये चैप्टर 3 से। अच्छा, सो डीमॉड्यूलेशन में क्या है, रिसीव सिग्नल मैंने आपको बताया जब हम नॉइज नहीं कंसिडर कर रहे थे तो इट वॉज इक्वल टू द मॉड्यूलेटेड सिग्नल विच वॉज इक्वल टू दिस थिंग, ठीक है, और जब आपने इसे डीमॉड्यूलेट करना है तो आप क्या करते हैं जी, आप इसे मल्टीप्लाई करवा लेते हैं बाय साइनोसाइड, ठीक है, दिस वन फाई जो है वो आपके पास फेज है साइनोसाइड का जी। सो
आप जब डीमोडुलेट ऐसे कर रहे होंगे तो ये आपका कैरियर सिग्नल आ गया डीमोडुलेशन के लिए, ठीक है। जैसे आप नॉट द कैरियर द डीमोडुलेटिंग सिग्नल इट्स नीड्स टू बी द सेम एज द कैरियर सिग्नल। रिसीव्ड सिग्नल से नॉइज लेस कंडीशन में आपने ऐसे जब मल्टीप्लाई किया यू गेट दीज टर्म्स, ठीक है। अब आपके पास ये आ गया ओरिजिनल रिसीव्ड सिग्नल और इससे आप मल्टीप्लाई करवा रहे हैं विद दिस कैरियर लाइक साइनोसाइड जनरेटेड एट द रिसीवर। अब जब इस इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कोसाइन इंटू कोसाइन कॉस थीटा इंटू कॉस थीटा वाला फॉर्मूला लगाएंगे विच गिव्स यू समथिंग लाइक दिस काइंड ऑफ अ रिजल्ट, ठीक है जी। ये चीज आ गई आपके पास और इसमें अगर देखें तो एक आपके पास ये 2FC पे आ रही है टर्म, ठीक है। ये तो हम एक फिल्टर लगाएंगे, ये इसे फिल्टर आउट कर लेंगे तो मैसेज सिग्नल पीछे आपके पास सिस्टम में बचा, ठीक है। ये टर्म बच जाएगी और फिर आफ्टर फिल्टरिंग। और अगेन हमने इस कॉस 5 पे बात की थी कि अगर ये आपके पास जो PLL अगर आप फेज लॉग लूप यूज करें और जो लूप है आपकी लॉक्ड हो यानी कोहेरेंट डिडक्शन हो रही हो विच मीन्स कि आपके पास ये 5 जो होगा ये 0 हो जाएगा, ठीक है। इन दैट केस योर रिसीव्ड सिग्नल विल बी इक्वल टू द मैसेज सिग्नल इनटू सम कांस्टेंट्स, ठीक है जी। ये थी रिवीजन। अब यहीं से आगे देखते हैं कि ये डीमॉड्यूलेशन प्रोसेस कैसा होगा जब आप नॉइज कंसिडर कर रहे होंगे। अब जबकि आपके पास नॉइज आया तो जो रिसीव्ड सिग्नल होगा वो किस चीज के इक्वल होगा, जो मॉड्यूलेटेड सिग्नल था उसके प्लस द नॉइज सिग्नल, ठीक है। अब जब आपने क्या किया जी, इसे आपने लिख लिया जस्ट ये मॉड्यूलेटेड सिग्नल आएगा और ये नॉइज का एक इन फेज और एक आउट ऑफ फेज कंपोनेंट है, ठीक है जी। साइन ये सी कॉस डिनोट कर रहा है साइन, ठीक है। ये अगर किसी को इंटरेस्ट हो तो चैप्टर 6 बुक आपके पास है, वहां पे चैप्टर 5 में आप डिटेल इसकी देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगेन आपके पास जब आपने इसे डीमोडुलेट करना है तो फिर उसी साइनोसाइड से मल्टीप्लाई करेंगे जिससे हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे। अब आप ये साइनोसाइड को मल्टीप्लाई करेंगे विद दिस फॉर्मूला तो देन व्हाट यू आर गोइंग टू गेट इज अगेन दिस काइंड ऑफ थिंग। ये रिसीव सिग्नल है, इसके साथ कैरियर मल्टीप्लाई किया, इस केस में रिसीव सिग्नल में नॉइज भी है, सो ये आ गया आपका मैसेज सिग्नल। ये जैसे प्रीवियस केस था, ठीक है, वही चीज आ गई। अलबत्ता आप नॉइज की टर्म्स भी आपकी मल्टीप्लाई हो रही है विद दैट कैरियर थिंग। अब सो अगेन नॉइज का एक इन फेज कंपोनेंट एक आउट ऑफ फेज है, वो यहाँ पे हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई करवा लिया उसे, ठीक है जी। पहले हमने ये फर्स्ट फार्मूला में चीजें पुट की थी। अब 6.1.4 के साथ जब कोसाइन मल्टीप्लाई किया आपने, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप साथ साथ अगर आप ये कर रहे हैं तो आप डिराइव करके देख लें ऐसे, यू विल गेट दिस काइंड ऑफ रिजल्ट, ठीक है जी। अब इसमें अगेन ये आपके पास वो 2FC वाली चीज आ गई, ये और ये टर्म्स भी देखें ये भी 2FC पे है, तो अगेन उस फिल्टर से जब आप गुजारेंगे ऐसे तो ये टर्म्स आपकी ये टर्म खत्म हो जाएगी, ये और ये पीछे आपके पास टर्म बची दिस थिंग कंटेनिंग द मैसेज सिग्नल, दिस थिंग कंटेनिंग द इन फेज पार्ट ऑफ द नॉइज एंड दिस थिंग कंटेनिंग सॉरी एंड दिस थिंग कंटेनिंग द क्वाड्रेचर कंपोनेंट ऑफ द नॉइज। अब ये सारे के सारे मल्टीप्लाई हो रहे हैं विद 5 साइनोसाइड ऑफ 5। नाउ ये 5 वही चीज है जिसके बारे में हमने बात की थी पहले। सो लेट्स अज्यूम कि ये 5 हमारे पास कोहेरेंट डिटेक्शन हो रही है, लॉक लूप है, आपके जो रिसीवर पे आप साइनोसाइड जनरेट करवा रहे हैं उसका जो फेज है और कैरियर का फेज ये दोनों बराबर है। सो नाउ राइटिंग इट डाउन अगेन सिंप्लीफाइड वर्जन, ये चीज आपके पास आ गई, ठीक है जी। और अब जो इस केस में जो ये 5 वाली टर्म आपको इफेक्ट कर रही होगी वो कैसे कर रही होगी, अगर पावर की टर्म्स में देखें तो ये कोसाइन स्क्वायर 5 के फैक्टर से आपके साथ आपकी पावर के साथ मल्टीप्लाई हो रही होगी। अगेन ये 5 जितना ज्यादा होगा ये फेज डिफरेंस जितना ज्यादा होगा उतना अटेन्यूएशन होगी आपके सिग्नल में। लेट्स अज्यूम वो फेज 5 इज इक्वल टू 0 और डीमोडुलेटर अगेन ये कोहेरेंट डीमोडुलेटर बन गया जब इन फेज होगा, ठीक है।
विद योर कैरियर सिग्नल. सो इन सच अ केस जब phi आपके पास 0 है तो ये जो इक्वेशन है 6.1.6 इसमें ये वाली टर्म खत्म हो जाएगी बिकॉज ऑफ sin phi. ठीक है, तो आपके पास जो चीज पीछे और cosine of 0 will be equal to 1, तो चीज जो पीछे बच गई वो आपके पास बच गई जी ये वाली. ठीक है, यानी जो आपके पास आउटपुट है दैट इज इक्वल टू 1/2 ACMT प्लस दिस नॉइज, दिस इन फेज कंपोनेंट ऑफ नॉइज. सो अभी थोड़ी देर पहले हमने वो जो रिवीजन में एम्पलीट्यूड वाली बात की थी कि किस में कितना एम्पलीट्यूड आ जाता है कैरियर में, साइड बैंड में, सो ऑन. और अगेन ये चीज हमने की भी हुई है, तो मैं दोबारा आपको ये नहीं बताऊंगा. सो जो आउटपुट की पावर होगी दैट इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर बाय 4 इंटू द मैसेज पावर ऑफ द मैसेज सिग्नल. ये जो आपके सेकंड वीक के लेक्चर्स थे उसमें ये चीज हमने डिटेल डिस्कस की हुई है. ठीक है, जो आपके पास सेकंड वीक का फर्स्ट लेक्चर था उस वो खोल के देख लें, यू विल सी द आउटपुट पावर ऑफ द डबल साइडमेंट सप्रेस्ड कैरियर. अच्छा, पी एम आपके पास अगेन पावर कॉन्टेंट आ गया मैसेज सिग्नल का, और पी नॉट इज द आउटपुट पावर, ए सी इज द एम्पलीट्यूड ऑफ द कैरियर. ठीक है, सो ये पावर आउटपुट आ गई आपके पास. ठीक है, और सिंपली आप इसे वैसे भी देख सकते हैं, जो ओरिजिनल आपके पास मॉड्यूलेटेड सिग्नल है विदाउट नॉइज उसके साथ आप इस चीज को देख सकते हैं. अच्छा, नॉइज की जो पावर है वो आपके पास नॉइज आउटपुट, जो नॉइज एट आउटपुट, ठीक है, एन ओ मीन्स नॉइज एट आउटपुट, it is going to be equal to 1/4 PNC which is equal to 1/4 PN power of noise. हम generalize कर लेते हैं NC की बजाय N लिख लेते हैं. ठीक है जी, and again it is also due to the same thing. ठीक है, due to the same reason. Rather इस formula में देख लें 1/2 आपके पास NC के साथ multiply हो. ठीक है, so इसे जब आप 1/2 and you will solve it, तो इसकी power जब आप निकालेंगे you are going to get this kind of a result. ठीक है, ये किस किस्म का आपके पास रिजल्ट आ जाएगा. अब आगे चलते हैं जी, और अगेन जब एसी फार्मूला में ये जो फर्स्ट टर्म आएगी 1/2 ACMT, इसे जब आप देखेंगे इंटीग्रेट हो पावर क्लिक करेंगे ये चीज आ जाएगी. सो ओके, अगेन रीकैप रिवीजन अबाउट पावर कंटेंट ऑफ डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर. सो हमने देखा था कि आपके पास मॉड्यूलेटेड सिग्नल है U, ठीक है, पावर में आप इसका स्क्वायर ले लेंगे और यू आर गोइंग टू इंटीग्रेट इट फ्रॉम -T/2 टू T/2, और व्हेन यू पुट इन प्लग इन द वैल्यूज ऑफ द कैरियर एंड स्टफ, तो वी कैन सिंप्लीफाई इट अकॉर्डिंग टू दिस थिंग वेयर जो आपके पास यहाँ पे टर्म आ गई ये वाली, ये इंटीग्रेशन में हमने कहा था इसका रिजल्ट जीरो आ जाएगा, रीजन आपको बता दिया था, और सिर्फ जो इंटीग्रेशन में रह जाएगा इट इज गोइंग टू बी दिस मैसेज सिग्नल एम स्क्वायर ऑफ टी. ठीक है, इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो यू आर गोइंग टू गेट दिस पी एम पावर इन द मैसेज सिग्नल. ठीक है, बाकी चीजें ये ए सी स्क्वायर आपके पास है, ए सी स्क्वायर बाय 2 ये ऐसे ही साथ अपीयर हो रहा है. ठीक है, यहाँ से आया ये. सो जो पिछले स्लाइड पर डिस्कशन हुई थी रिगार्डिंग द पावर कॉन्टेंट ऑफ डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर मॉड्यूलेटेड सिग्नल, वो यहाँ से आपको समझ आ गई होगी आपके लिए. अच्छा, अब कंटिन्यूइंग अगेन आवर डिस्कशन रिगार्डिंग द इफेक्ट ऑफ नॉइज ऑन डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर. अच्छा जी, सो अब हमें ये पता है कि जो आपके पास नॉइज है वो भी इस फिल्टर से गुजरेगी, ये बैंड पास फिल्टर. ठीक है, तो उसके बाद जो आपके पास पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी हो जाएगी नॉइज की वो आ जाएगी इस चीज के इक्वल. ठीक है, पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी इज गोइंग टू बी इक्वल टू दिस थिंग. ठीक है, फॉर माइनस डब्ल्यू से डब्ल्यू तक. ठीक है जी, और अगेन क्योंकि हम ट्वाइस बैंडविड्थ यूज कर रहे हैं, सो जब हम इसकी पावर ले रहे होंगे तो वी आर गोइंग टू द पावर इज द एक्चुअली द इंटीग्रेशन ऑफ दिस पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी. ठीक है, सो जब आप इसकी पावर ले रहे होंगे तो यहाँ पे आप ये 4W वाली टर्म आपके पास आ रही है, जिनकी ये 2W आपके पास आएगी, बट यहाँ पे क्योंकि डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर है तो इसकी वजह से ये 4 टाइम्स आपके पास ये जो बैंडविड्थ था इसके साथ 4 आ गया. ठीक है, सो अगेन जो आपके पास नॉइस की पावर है फाइनली वो आ जाएगी 2WmO इस बैंडविड्थ के अंदर. अब आप सिग्नल टू नॉइज रेशियो आउटपुट पे देखिए.
पावर ऑफ आउटपुट हमने पहले निकाल ली और पावर ऑफ नॉइज आपने अभी देख ली। सो पावर ऑफ आउटपुट इज इक्वल टू AC स्क्वायर बाय 4 PM, पिछली स्लाइड पे हमने शायद बात की, और 2WN0 ये आपके पास आ गई यहाँ पे ये चीज, ठीक है जी। और अगेन PN0 वाज इक्वल टू 1 बाय 4 PM, ठीक है। तो यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे यू आर गोइंग टू गेट दिस फाइनल आउटपुट। सो ये आ गई आपके पास सिग्नल नॉइज रेशियो एट द आउटपुट ऑफ अ डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर। अब जो इसमें रिसीव्ड सिग्नल की स्ट्रेंथ है ये भी हमने देखी थी, इट इज इक्वल टू ए सी स्क्वेयर पी एम बाय 2, ठीक है। तो ये जो पिछला फार्मूला आपने देखा है इसमें अगर न्यूमरेटर देखें इट इज ए सी स्क्वेयर पी एम, ठीक है, और 2 आप टर्म ऊपर लेके जा सकते हैं। सो दिस इज द पी आर से आप रिप्रेजेंट कर लें। सो अगर आप इसने पिछले फार्मूला में इस चीज को इस इक्वेशन को इसमें रिप्लेस कर देते हैं ए सी स्क्वायर पी एम बाय 2 को विद पी आर, तो यू आर गोइंग टू सी के डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर ए एम की जो इक्वेशन है वो आ जाती है आपके पास इस सिग्नल टू नॉइज रेशियो की, वो आ जाती है इस चीज के इक्वल। और ये अब आपको जानी पहचानी लगेगी कि इसी तरह की सेम इक्वेशन थी सिग्नल टू नॉइज रेशियो की जब आपने बेस बैंड कम्युनिकेशन की बात की थी, ठीक है। सो दिस मींस कि आपको ये जो कन्वेंशनल है ये डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर है ये कोई एडवांटेज नहीं दे रहा एज कंपेयर टू बेस बैंड कम्युनिकेशन, ठीक है। सिग्नल टू नॉइज रेशियो दोनों की सेम आ रही है, ठीक है जी। अच्छा अब बात कर लेते हैं सिंगल साइड बैंड एएम की और देखते हैं कि क्या इफेक्ट पड़ता है नॉइज पे ऑन सिंगल साइड बैंड एएम। अच्छा अब अगेन इस केस में जो आपके पास मॉड्यूलेटेड सिग्नल था सिंगल साइड बैंड के केस में वो आ रहा था इस चीज के, ठीक है, और डिपेंडिंग पॉजिटिव नेगेटिव साइन बता रहा है आपको कि आपने कौन सा सिंगल साइड बैंड भेजना है, लोअर या अपर, ठीक है जी। और एम टी इज द हिल्बर्ट ऑफ द मैसेज सिग्नल, एम हैट ऑफ टी, ये हम अगर आपने इस पे डिटेल देखनी है तो हमारा जो छठा लेक्चर था वीक 2 का उसमें आपको सिंगल साइड बैंड की डिटेल मिल जाएगी। सो जो आपके पास इनपुट सिग्नल होगा डिमोडुलेटर पे वो आपके पास आ जाएगी ये चीज, ठीक है, आर ऑफ टी इज इक्वल टू दिस थिंग। और यहाँ पे आप देखें तो आपको ये नॉइस की टर्म भी नजर आ रही है, ठीक है, ये रिसीव्ड सिग्नल है विद सम नॉइस। सो अगेन आपके पास नॉइज का एक इनफेज़ एक क्वाड्रेचर फेज कंपोनेंट होगा, कुछ भी नहीं किया हमने, खाली वो जो नॉइज का इनफेज़ कंपोनेंट है एम सी कोसाइन ऑफ 2πfct और जो आउट जो क्वाड्रेचर फेज है आउट ऑफ फेज है दैट इज एन एस साइन ऑफ 2πfct, हमने वो वैल्यूज डाली हैं और ये आप लिख सकते हैं इक्वेशन को आफ्टर दैट। सो थोड़ी सी एक रिवीजन अबाउट डीमॉड्यूलेशन ऑफ सिंगल साइड बैंड इन द एब्सेंस ऑफ नॉइज, ये हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ, ठीक है। सो आप रिसीव्ड सिग्नल को मल्टीप्लाई करवा देते हैं विद साइनोसाइड ऑफ द सेम फ्रीक्वेंसी एंड पॉसिबली द सेम फेज, सो आफ्टर मल्टीप्लीकेशन यू गेट दिस काइंड ऑफ अ थिंग, यू कैन यू आर गोइंग टू गेट अदर टर्म्स ऑल्सो, डबल फ्रीक्वेंसी टर्म्स 2fc पे जो होंगी इन्हें आप फिल्टर आउट कर सकते हैं, ये चीज आपके पास पीछे बच गई, ठीक है। सो देन यू आर लेफ्ट विद दिस काइंड ऑफ थिंग, ठीक है जी। सो होपफुली ये आपको याद होगा, और अगर आपके पास पाई जीरो है तो देन आपके पास ये टर्म भी खत्म हो जाएगी, यानी कोहेरेंट डिटेक्शन हो रही है तो ये टर्म भी खत्म हो जाएगी और सिर्फ आपके पास ये ओरिजिनल टर्म बच जाएगी 1/2 AC MT बच जाएगा व्हेन पाई इज इक्वल टू 0। सो दिस वाज द रिवीजन, ठीक है। अब हम देखते हैं इन द प्रेजेंस किस तरह की होगी, सिर्फ वो नॉइज वाली टर्म्स इसमें एक्स्ट्रा आ जाएंगी, उन्हें एनालाइज करना। सो अगेन यहाँ पे हमारी वही अजम्पशन है कि आपके पास जो डीमॉड्यूलेशन हो रही है इट इज बीइंग डन विद एन आइडियल फेज रेफरेंस, ठीक है, कोहेरेंट डिटेक्शन लॉक लूप। एंड सो जो आपके पास लो पास फिल्टर जो होगा, जो हमने डबल फ्री जो अपना मैसेज सिग्नल एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो यूज किया, ठीक है, उसका जो इन फेज कंपोनेंट है वो आपके पास आ जाएगा। अभी ये पिछली स्लाइड
आपके जो रिवीजन थी उसमें अगर आप देखें तो यू हैड दिस काइंड ऑफ अ टर्म, ठीक है। तो साइन फाइव मैंने कहा था जीरो हो जाएगा, तो सिर्फ आपके पास एक ये चीज आ गई। इसी तरह वो जो नॉइज वाला सिग्नल था उसमें भी आपके पास सिर्फ जो कोसाइन वाला टर्म थी वो बच जाएगी उसकी इन फेज वाली, और कोसाइन ऑफ फाइव जीरो, सो ये टर्म आपके पास बच गई नॉइजी सिग्नल के लिए, आउटपुट आपके पास ये आ। अच्छा अगेन इस केस में भी आप देखें तो मैसेज सिग्नल और नॉइज आपस में एडिटिव है, ठीक है। और अगेन जब ये चीज एडिटिव हो तो फिर आप इजीली सिग्नल नॉइज रेशियो वगैरह कंप्यूट कर सकते हैं, ठीक है। इसका फायदा ये है, यही पिछले डबल साइड बैंड सप्रेस कैरियर में भी एडिटिव नॉइज आ रही थी। अच्छा सो नाउ द आउटपुट पावर इन दिस केस इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर बाय 4 इनटू पीएम, ठीक है। ये आपके पास आउटपुट पावर आ गई इन केस ऑफ सिंगल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर, और अगेन ये आप यहां से निकाल सकते हैं, ठीक है, इस फार्मूला से। इसमें ए सी बाय टू एम टी है, इससे पावर निकालेंगे तो ए सी स्क्वायर बाय 4 इंटू एम स्क्वायर इंटू द पावर ऑफ मैसेज सिग्नल, और ये जो राइट साइड पे आपके पास नॉइज है इसका जब आप लेंगे तो 1 बाय 4 इंटू नॉइज पावर आ जाएगा, ठीक है जी। ये आपके पास आ जाएगी पावर एट आउटपुट पी एन। सो PNO that is power at the output will be equal to this thing, noise power. अब noise power जब आप compute करेंगे कि इसकी actual value क्या है, तो then you can simple power spectral density आप use कर सकते हैं। Again यहाँ पे क्योंकि bandwidth W थी, so आपने यहाँ पे आपके पास 2W आया, और finally आपके पास जो noise power है वो W into N not आ गई। So now हमें जो पी आउटपुट है रिसीव सिग्नल की वो भी पता है और नॉइज की भी पावर पता है, सो वी कैन सिंपली कंप्यूट द सिग्नल टू नॉइज रेशियो। सिग्नल टू नॉइज रेशियो आपके पास इस केस में क्या आ गई, पी आउटपुट दिस इज द मैसेज और द डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल, और पी एन ओ दिस इज द आउटपुट नॉइज। सो अगेन इसमें आपने यहाँ से वैल्यूज प्लग इन की यहाँ से और यहाँ से, सो दिस इज व्हाट यू गेट, ठीक है जी। Now, again, let's move along and this is the end of the lecture. Again, यहाँ पे जो पिछली स्लाइड पे हमने देखा जो आपके पास सिग्नल टू नॉइज रेशियो थी आउटपुट की फॉर सिंगल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर, ये भी इक्वल बन रही है टू दैट ऑफ बेस बैंड कम्युनिकेशन, जो बेस बैंड हमने सिग्नल एनालिसिस किया था उसमें जो सिग्नल टू नॉइज रेशियो निकाली थी। सो हेंस हमने देखा कि इन द केस ऑफ डबल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर एंड सिंगल साइड बैंड सप्रेस्ड कैरियर इनकी जो मॉड्यूलेशन है उससे हमें कोई बेनिफिट नहीं हो रहा है इन टर्म्स ऑफ सिग्नल टू नॉइज रेशियो। अगर हम वैसे ही अपना किसी भी तरह से पॉसिबल होता कि बेस बैंड सिग्नल ट्रांसमिट करते तो बेस बैंड सिग्नल की जो नॉइज सिग्नल नॉइज रेशियो और इन दोनों की वो बराबर है, ठीक है जी। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम कन्वेंशनल एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन की तरफ जाएंगे और देखेंगे एनालाइज करेंगे कि वो कैसे उसकी सिग्नल नॉइज रेशियो कैसे इफेक्ट होती है, ठीक है जी। दिस दैट्स ऑल फॉर टुडेज लेक्चर। अल्लाह हाफिज़।